हेलो, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं क्रंच करने जा रही हूँ क्ले पॉट का। कोलकाता का क्ले पॉट, कुल्हड़ बोलते हैं शायद इसको। तो मैंने इसको पानी में 15 मिनट के लिए रखा था, पानी में धो दिया अच्छी तरह से। अभी निकाला, अभी मैं इसका क्रंच करने वाली हूँ। सूरन बहुत अच्छा टेस्ट था इसका। तो अब मेरे पास इतना कुछ बचा नहीं, अभी मैंने अपने पार्सल मंगवाए हैं। तो देखो कब तक आएंगे, तो फिर मैं इसका वीडियो बनाऊंगी। ठीक है, ओके, बाय बाय, टेक केयर।